नमस्कार दोस्तों, मैं दिलदार आज आपको बताऊंगा कि डिस्प्ले कैसे उतारते हैं और लगाते हैं। जी हाँ दोस्तों, देखिए हमारे पास एक डिस्प्ले है। इसको निकाल के पहले हम इसको क्लीन कर लेंगे। निकालने से पहले देखिए हम दोस्तों मोटे वाला आयरन का इस्तेमाल करेंगे, जिससे डिस्प्ले होता है आसानी से उतर जाता है और लग जाता है। लेफ्ट हैंड से हम चिमटी को पकड़ेंगे। उसके पहले हम आयरन इस पर घुमा लेंगे। देखिए हम इसको लेफ्ट हैंड से चिमटी को पकड़ेंगे, राइट हैंड से ऐसे वैसे करते चले जाएंगे दोस्तों। देखिए दोस्तों हमारा कितनी आसानी से डिस्प्ले उतर गया। आप देख सकते हैं दोस्तों, हमारा डिस्प्ले जो हम उतर रहा। अब मैं लगा के दिखाऊंगा। लगाने से पहले हम इसमें आयरन मैं लगा के दिखाता हूँ दोस्तों। लेफ्ट हैंड से हम चिमटी को पकड़ेंगे, इसके पॉइंट पे रखेंगे। छुआ के चले जाए। दोस्तों हमारा ये डिस्प्ले तैयार है। देखिए हम सोल्डिंग अच्छी तरीके से कर दिया है। अब चेक करने के बाद ये देखते हैं अभी हमारा सही होता है नहीं होता, देखते हैं। देख सकते हैं दोस्तों आप, डिस्प्ले सही है। ऐसे ही वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब करें दिलदार जहर चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग माय वीडियो।